आज हम आए हैं तितरवाड़ा जिला शामली उत्तर प्रदेश के गांव में और यहाँ पर आई पल्स का बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। आइए सीधे पेशेंट से बात करवाते हैं क्या क्या प्रॉब्लम थी और किस किस चीज़ में आराम हुआ जी। क्या नाम है हमारा आपका? प्रेमचंद शर्मा है जी। गांव तितरवाड़ा। हाँ जी। अच्छा जी, क्या प्रॉब्लम थी आपको? मुझे एक तो भूख नहीं लगे तेजी कतई जी। गदूद मेरे बन गए थे। अच्छा जी। पथरी मेरे थी जी। पेशाब में जलन हो कर थी बहुत ज़्यादा जी। बार बार पेशाब जौन था कारण हाँ जी। मतलब के शरीर बेकार ही हो गया था कतई। अच्छा जी, तो दवाई कहाँ से ली पहले आपने? भाई स्टोर तो मुझे छुट्टे थी, गाँव में छुट्टे नहीं कराना छुट्टे। अच्छा जी। दवा बहुत ली तो अब थोड़े से आराम करे थे फिर वही हाल हो जाता। जी। तो कितने दिन से प्रॉब्लम थी आपको ये? मुझे साल भर तक थी। अच्छा, अब ऐसी क्या चीज़ ली आपने जो आप ठीक हो गए मतलब? बट डॉक्टर साहब हमने जो शीशी ली ये? हाँ ये। अच्छा, ये पी आपने? ये पी जी। अच्छा, इससे इससे एक तो पेशाब बहुत बढ़िया आया जी और ये भूख बहुत बढ़िया लग रही जी। और ये पेशाब में जलन भी नहीं कतई जी। और खाने पीने का भी फ्रेज वैसे मैं कर रहा है लोग वाह। वैसे हूँ खा पी तो सकूँ मैं जी पर मैं जान के नहीं खा रहा। जी जी। तो रिजल्ट बहुत बढ़िया रहा और बहुत अच्छा रहा, बड़ा सराहनीय रहा। तो और से क्या मैसेज दोगे समाज में इसका कि क्या करना चाहिए मतलब? भाइयों देना मुझे तो भाई ये जो अंग्रेजी दवा है ये तो कबाड़ा है बिल्कुल। अच्छा। ये तो एक दो दिन ठीक रखा है, महंगी ले लो मंदी ले लो कैसी ले लो जी। भाई तो बेकार लगी मुझे सब में। तो साल भर से मेरा और बढ़ के शरीर बैठा दिया ना जी। और यह जो शीशी पी जी। देखो पहले मतलब जो चाय आदमी लोग बहुत महंगी है हाँ जी। और हमने यहाँ महंगी नहीं लग रही भैया। जी जी। क्यों मैं तो इन्हें खाट पर बैठाया था 3 महीने तो मैं बाहर भी निकल के नहीं देखा। वाह जी। इतना बेकार हो गया था कि मैंने सोच गया मैं तुम मरेगा दिखा है। हाँ जी। फिर मुझे डॉक्टर साहब मिले, इनसे संपर्क हुआ। एक हमारे गांव का लड़का है इनके पास रहे, उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे कर तो क्या नाम है जी उसका? शिवनंदन है जी। वाह जी। तो उसने बताया कि बाबा ऐसे ऐसे कर तो उन्हें बुलवामा में उनसे बात करिए। जी। उनसे मेरे संपर्क हुए, बात हुई, उन्हें दवा के बारे में मेरे से समझाया। जची तो मुझे भी एक बार हुआ बहुत महंगी दवा। ये मुझे खा रखे थे 50-50-100 रुपये की। ये भी एकदम झटका लगा रहा बहुत महंगी दवा। फिर भी मैं सोचा बट डॉक्टर साहब जी भी इतनी वाह कर रहे भाई, हमने विश्वास सजम्या तो हमने कहने बाद मैं डॉक्टर साहब या शिष्य तो देखी जाएगी जैसा कुछ हो। तो यानी कि आप काफ़ी आराम बिल्कुल फिट हुआ? काफ़ी के बिल्कुल। मुझे तो डॉक्टर भी भगवान के रूप में मिल गया, मुझे तो इतना पता और मैं जानता नहीं। और जो इसने लेगा इस शिष्य ने भाई वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, साफ बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं रहने की शरीर में। हम दोनों का है इतने फिर पकड़ पकड़ इतने पीछे रगड़ रगड़ ये दुनिया भर की ये दवा ना खाएगा अपना तो एक शिष्य या पी लो बम मजा ही मजा, शरीर वैसा ही हो जाएगा जहाँ 12 साल की ताकत का। हाँ, बहुत ही अच्छा जी। अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम है शरीर में, वात पित्त और कफ, ये शरीर के तीनों रूप को कंट्रोल करती है, लेवल में लाती है और जो भी किसी को प्रॉब्लम हो तो वो ले सकता है। थैंक यू इंडस विवाद, थैंक यू आई।